अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको अपना दोस्त वकार ऑटो मैकेनिक आप सबको रमज़ान मुबारक हो। जो रमज़ान हमारे चल रहे हैं, आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ इसकी किट कैसे डलती है सिलेंडर की किट, ब्रेक सिलेंडर। चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा ताकि हमारी सारी वीडियो आप तक पहुँचे। इसलिए हम लोग चीजें ले आए हैं, लेकिन ये होता है इसका सिलेंडर। इसमें पहले से चेक करते हैं कि इसमें कोई दाग तो नहीं है अंदर, अंदर तो रगड़ तो नहीं पैदा होती। उसके बाद इसकी सीटें डालनी चाहिए। जी, फुल वीडियो में आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे वर्क करता है। मिलते हैं फुल वीडियो में।